आज का मौसम ऐसा है कि भी लग रहा है कि आधे घंटे में बारिश हो ही जाएगी। मेरी सुबह का आगाज बहुत ही हसीन हुआ। मैं जब घर से निकला तो देखा मैंने आसमान में बादल छाए हुए हैं। मैं यूनिवर्सिटी के लिए बस में बैठा और यूनिवर्सिटी पहुँच कर मुझे एहसास हुआ कि मैं वीडियो बनाना भूल गया। तो वीडियो जो थी मुझसे मिस हो गई। क्लास स्टूडेंट से पहले मैं अपने दोस्तों के साथ 10-15 मिनट जो है कैंटीन में बैठता हूँ। हम लोग उस दिन भी कैंटीन में बैठे और जब उठ के जाने लगे तो ऑन सीन ये था। तेज़ हवाओं के झोंके और सर्दी की लहर ने हमें लपेट लिया था। लग रहा था सर्दियाँ वापस आ चुकी हैं। गर्मी का कोई नामो निशान ना था। बाहर इतना प्यारा मौसम हो रहा और वहाँ हम बैक सीट पे बैठ के इलेक्ट्रॉनिक्स की क्लास ले रहे। सच बताऊँ तो मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं लगा, तो पीरियड ख़त्म होते हैं बाहर आ गए। यही सुबह के कुछ 10 बजे का वक्त था। आसमान में बादल छाए हुए थे और धूप का नामो निशान न था। इनको तो आप पहचानेंगे होंगे। इन भाई का नाम है हसाम खान। ये हमारी पिछली वीडियो में भी थे और उन्होंने ऐसी बात करती थी जो मुझे सेंसर करनी पड़ गई थी। और जो उल्टे रात पे भाई खड़े हैं उनके नाम है हसान खान और ये हमारे ग्रुप के चंद हसीन लड़कों में से एक हैं। फजील साहब, फजील भाई इधर देखिए जरा। देख तो सही है। हसन हंस के दिखाइएगा जरा। ये हसन की स्माइल। हंस दे यार हसन। हसन बड़ा प्यारा लगता है। इसकी डिमांड बहुत है। आप लोग रेट बता सकते हैं इसके। आप लोग रेट की नीलामी कर सकते हैं। तेरी कहाँ से आया? लेके आए थे क्या? ऐसे ही लग रहा है। अल्लाह लेके आए थे क्या? चलाने उसको जमा करा दे। क्या वो बोलने में शुरू हो चुकी है। बारिश शुरू हो चुकी है। चमक चलिए। हुआ टोपा अंदर आगे हुआ। जैनी कैसे हो? बाय बाय। हेलो। इन भाई से भी आप मिले ही होंगे। इन भाई के नाम है नासिर सुमरो। ये भी हमारी पिछली वीडियो में थे और इनको हर चीज़ में आम लोगों से ज़्यादा मज़ा आता है। तो हर बात में ही कहते हैं डाडू मज़ा आयो। हर चीज़ में डाडू मज़ा आयो। भाई यार वो क्या आकाश वगैरह है? आकाश मेरे भाई है। बहुत प्यारा लग रहा है। आज पहली दफा ऐसा जबरदस्त मौसम हुआ है। जानी मजा आ रहा है। डाडो मजा आयो। डाडो मजा आयो। ऊपर आए तो बारिश हो रही थी, नीचे आए तो रेन हो रही है। नहीं, ऊपर आए तो स्नोफॉल हो रही थी, नीचे आ रहे तो बर्फ। ये तो बारिश हो रही है। बारिश नहीं हो रही है। यानी ऊपर भी मजे नीचे भी मजे ना। हाँ, डबल मजे, डबल मजे।
घंटे से ऐसा मिट्टी का तूफान आया हुआ है कि जो बंदा काला भी था वो गोरा हो गया और मेरा मुंह सफ़ेद हो गया है। Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. तो उम्मीद है कि आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लगा होगा। सो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब द चैनल। थैंक यू। ये 3 गिलास हम लोग पी चुके हैं। ये सबसे सुस्त बंदा है, 1 घंटा हो गया सर, अंडा खत्म भी नहीं किया। देख लो मेरे घर से जो। और ये बंदा जिस बंदे के पैसे दे रहा है। चल सच बता दे, सच बता दे। बोलिए क्या